कहानी की शुरुआत होती है झारखंड के मशहूर गांव नेतरहाट की। चारों तरफ घने जंगल, ठंडी हवा और शांत माहौल, जहां लोग आज भी सादगी भरी जिंदगी जीते हैं। गांव के मुख्य रास्ते के किनारे एक छोटा सा ढाबा था, जहां दूर दूर से लोग गर्मा गर्म चिकन और चावल खाने आते थे। उस ढाबे को दो भाई मिलकर चलाते थे। उनके हाथ का बना चिकन चावल इतना स्वादिष्ट था कि जो एक बार खा ले वो बार बार वहीं लौट कर आए। लेकिन धीरे धीरे लालच और किस्मत ने इन दोनों भाइयों की जिंदगी में ऐसा मोड़ लाया जिसने उनकी पूरी कहानी ही बदल दी। बड़ा भाई था रवि और छोटा भाई था गोपाल। छोटा भाई गोपाल बहुत मेहनती था। वो सुबह 5 बजे उठकर बाजार से ताज़ा चिकन लाता, मसाले लाता, चावल धोता और मसाले तैयार करता। दोनों भाई आपस में कमाई आधा आधा बांट लेते, क्योंकि उनके पिता जाने से पहले कहे थे कि दोनों भाई साथ में ही काम करना। जो भी लोग वहाँ खाने आते वो कहते, अगर असली स्वाद वाला चिकन चावल खाना हो तो रवि और गोपाल की दुकान पर जाओ। हाँ भाई, कुछ भी कहो, घर के बने हुए चिकन चावल से कई गुना उनके ढाबे का चिकन चावल अच्छा लगता है। क्यों नहीं लगेगा भाई, हमारे झारखंड का बना हुआ मसाले का स्वाद जो है